एक महिला ने कायरोप्रैक्टर से अपनी गर्दन का इलाज करवाया। उसके बाद उसे ठीक महसूस नहीं हुआ। अस्पताल में डॉक्टरों ने पाया कि उसकी गर्दन की 4 नसें फट गई थीं, जिससे स्ट्रोक और हार्ट अटैक हुआ। उसकी पल्स 10 मिनट से ज़्यादा समय तक बंद थी, लेकिन डॉक्टरों ने उसे बचा लिया और तुरंत सर्जरी की। वह अब जीवित है, लेकिन पूरी तरह से लकवाग्रस्त, पैरालाइज्ड है। वह केवल अपनी आंखें और पैर की उंगलियां हिला सकती है। डॉक्टरों का मानना है कि यह समस्या गर्दन के इलाज से हुई।